आपकी एक छींक 160 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से निकलती है। यह इतनी तेज होती है कि आंखें बंद हो जाती हैं। यह कोई चॉइस नहीं, एक ऑटोमेटिक रिफ्लेक्स है ब्रेन का, जैसे एक स्विच आंखों को डेब्री से बचाने के लिए। बट असली ट्विस्ट सुनो, एक छींक में 1 लाख से ज्यादा ड्रॉपलेट्स होते हैं। इसमें लाखों जर्म्स और म्यूकिस भी होते हैं। अगर ये ना हो तो नाक की सफाई इम्पॉसिबल है। यह आपके बॉडी का सुपरफास्ट सेल्फ क्लीनर है। क्या आपको ये क्रेजी फैक्ट पता था?